हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग। आशा करता हूँ आप लोग अच्छे होंगे। मैं भी ठीक ठाक हूँ। आज का ये वीडियो जो है ये स्पेशली स्कोडा कुसाक ओनर्स के लिए है। जो नहीं है तो वो स्किप कर सकते हैं इस वीडियो को। अभी आप सोशल मीडिया पे देखोगे बहुत सारे लोग परेशान हैं। एक रैटलिंग नॉइज़ आ रही है गाड़ी की केबिन के अंदर से। जो स्पेशली कोड़ा स्कोडा की कुसाक गाड़ी खरीदे हैं लोग बहुत परेशान हैं। तो मैं कुछ आज टिप्स बताऊंगा जिसमें हो सकता है आपकी ये रेटलिंग नॉइज़ ख़त्म हो जाए। मैंने ट्राई किया, हकीकत में मेरे गाड़ी में था। मैं आपको कुछ वीडियो क्लिप भी सुनाऊंगा और वॉइस भी सुनाऊंगा रेटलिंग नॉइज़ की। तो उसके बाद मेरा बिल्कुल ख़त्म हो गया ये एक्टिविटी करने से। और कुछ चीज़ मैंने जाके सर्विस स्टेशन पे जाके ही उसको रेक्टिफाई करवाया। और मेरा बिल्कुल आज की डेट में मेरे गाड़ी में बिल्कुल ज़ीरो नॉइज़ है। तो आप ये वीडियो एंड तक देखना और आपका ज़रूर ये सक्सेसफुल होगा मुझे लगता है। नहीं होगा ठीक है, मतलब एक ट्राई करना चाहिए आप लोगों को। तो ज़रूर ये वीडियो लास्ट तक देखना ही रिक्वेस्ट है। अब आप लोग ध्यान से सुनिए। ये कुछ रेटलिंग नॉइज है जो मेरी गाड़ी में आ रही थी। हो सकता है आपकी गाड़ी में भी सेम इस तरह से आ रही होगी। ध्यान से सुनना थोड़ा सा। जैसे कि आपने ये आवाज़ सुने, ये मैंने वॉइस रिकॉर्ड किया था, वीडियो नहीं बनाया था। और एक क्लिप मेरे पास छोटी सी क्लिप है, उसमें इसमें मतलब मैं वीडियो के साथ ही बनाया था। तो ये भी देखिए एक बार। फ्रेंड्स, मुझे लगता है आपकी गाड़ी में भी सेम इस तरह की नॉइज़ आ रही होगी। तो ये ध्यान से देखिए आगे वाला वीडियो, जिससे आपका ये ख़त्म हो जाएगी प्रॉब्लम। ये आप देख रहे हैं, ये आवाज़ सुन रहे हैं, ये सेंटर में रहता है। अगर इसमें कोई आप पार्ट नहीं रख रहे हो तो ये करता है, जब गाड़ी की वाइब्रेशन तो होगी ऑब्वियसली, जब इस टाइम में वाइब्रेट करता है तो ये इस डोर के साथ टकरा के नॉइज, रटलिंग नॉइज क्रिएट करता है। तो आप एक काम कर सकते हो, यहाँ पे कुछ प्रोडक्ट रख सकते हो। कोई बॉटल वगैरह हो गया तो इससे होल्ड करके रख लो दोनों साइड के डोर पे। ये फ्रंट डोर पे रहता है आपका, तो दोनों साइड पर रख लो, या इसको स्लाइड करके एक साइड में इसको रख लो। तो फिर ये क्या होगा, सेंटर में नहीं रहेगा। एक लेफ्ट या राइट साइड को आप इसको शिफ्ट करा दोगे तो इससे क्या होगा, ये नहीं टकराएगा। मैं तो एक कपड़ा रख लेता हूँ क्योंकि साफ़ करने के लिए ज़रूरत रहता है। डैशबोर्ड वगैरह भी डस्ट आ जाती है, तो मैं कपड़ा ऐसे लगा के इसमें रख लेता हूँ। फिर यहाँ से आवाज़ ख़त्म। ये सेम दोनों साइड में है। एक चीज़ आपको और बताता हूँ, रेटलिंग नॉइज़ आती है कहाँ से। एक ये पॉइंट हो गया। एक ये चीज़ आप ध्यान रखना, ये जो फ्री में मिलता है ना हमें, जो पैकेज के साथ स्कोडा से, कई बार हम इसको ना इतना प्रेस करके छोड़ देते हैं, नॉर्मल प्रेस करके छोड़ देते हैं। तो इसको इंश्योर करना कि बिल्कुल एंड तक जाए, नहीं तो ये भी रहेगा लूज, तो ये थोड़ा सा आवाज़ कर सकती है। और एक टॉपिक आप देख लेना कि आपके पास कोई बोतल ऐसा हो, जैसे छोटे वाले पानी की बोतल हो, और उसके अंदर जो सील का रिंग रहता है, जैसे बोतल पहले सील आती है उसके बाद एक रिंग रहता है। तो अगर वो बोतल यहाँ कहीं रखा होगा, क्योंकि जब इंजन आइडल कंडीशन में जाती है कुछ आरपीएम पे, तो इस एरिया पे, ये आर्म रेस्ट के एरिया पे वाइब्रेट होती है, मतलब नॉर्मल वाइब्रेशन होती है इंजन की वजह से। तो उस टाइम पे इस एरिया पे कुछ भी प्रोडक्ट रखा होगा तो उससे क्या होगा कि एक रेटलिंग नॉइज आएगी। तो इंश्योर करना कि उस बोतल में कोई अगर रिंग है, वो रिंग ज़्यादा लूज हो तो वो वाइब्रेट करके, रिंग भी हीट करता है प्लास्टिक के साथ, वो एक नॉइज़ क्रिएट करती है। तो जैसे आपको सेम बताया, जैसे ये मेरा सेंटर में है, या मैं इधर कुछ प्रोडक्ट लगा दूँ, कपड़े लगा दूँ, या इसको साइड कर दूँ स्लाइड करके, फिर ये रेटलिंग नॉइज जो आ रही है ये ख़त्म हो जाएगी कुछ हद तक। अब आते हैं डोर से साउंड आती है, कुछ लोगों की आवाज़ है जब अनइवन रोड पे चलती है, डोर से एक नॉइज़ आती है। क्यों आती है? क्योंकि डोर पे रबर बीडिंग है सील का, और वो जब पेंटेड सरफेस के साथ रब होती है एक नॉइज़ क्रिएट करती है। और मेरे साथ भी ये प्रॉब्लम था। मैंने शोरूम पे लेके गया, आप ये देख सकते हैं कि शोरूम वालों ने एक सील लगाया, इसको कहते हैं एंटी फ्रिक्शन सील। तो ये डोर की रबर गैस्केट के ऊपर लगा
और जब से ये लगा जीरो नॉइज़ है मेरे डोर से, क्योंकि ये एंटी फ्रिक्शन सील जो है रबर को प्रोटेक्ट करता है पेंट से रबिंग होने के लिए, फिर वो साउंड ख़त्म हो जाती है। तो आप जब भी शोरूम जाना इंश्योर करना कि शोरूम वाले आपकी गाड़ी में फाइनली यही चीज़ लगाए, क्योंकि मैंने बात किया था उनसे पूछा था, उस उन लोगों ने अनऑफिशियली मेरे को ये बताया था कि स्कोडा ने अब सजेस्ट किया है, इसका कीमत 15,000 रुपये करीब है। तो स्कोडा को लगा के देनी होती है। तो सबसे पहले आपके गाड़ी में वो स्प्रे मारेंगे, 2-3 दिन 4 दिन में प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होता, फिर ये फाइनली यही करना है। तो आप पहले से ही बोल के चलो कि मेरे को ये लगा के दे दो, तो डोर वाली नॉइज़ बिल्कुल जीरो हो जाएगी, ये ध्यान रखना। तो ये शोरूम से आपको करवानी है, खुद नहीं करना है। तो ये सारे था मेरे टिप्स, आप ज़रूर ट्राई करना, ट्राई करके कमेंट सेक्शन में आके ज़रूर बताना कि आपको सक्सेस मिला कि नहीं है। मैं बिल्कुल मतलब इतना मैं एक्सपेक्ट करता हूँ कि ज़रूर ये नॉइज़ जो है आपकी कैबिन में आती है वो ज़रूर डेफिनेटली ये रिड्यूस होगी। हो सकता है 100% नहीं नहीं हुआ, मतलब कंप्लीट ना हो, बट ज़रूर रिड्यूस होगी। बट आपको एक रिक्वेस्ट है, प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना, और अच्छा लगे तो इसको शेयर भी करना। थैंक यू।